हेलो फ्रेंड्स, हम लोग देख रहे हैं टॉर्ड्राइल कफ फार्मूला सिरप के बारे में। यह बबल गम को पतला करके बाहर निकालने वाला सिरप है। इसके केमिकल के बारे में बात किया जाए, डाइलफिलरमाइन HCl अमोनियम क्लोराइड सोडियम सिट्रेट अमेथोलिक सिरप है। यह बबल गम को पतला करके कफ के थ्रू हमारे गले से बाहर निकालता है और छाती में जमा हुआ बबल गम को ही बाहर निकलता है। यह कुछ एलर्जी में भी सिरप का उपयोग किया जाता है, जैसे आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, गले के इन्फेक्शन में भी सिरप का उपयोग किया जाता है। इसके मार्केटिंग टोक्यो फार्मास्यूटिकल करती है और यह सिरप आपको मार्केट में 100 रुपये में मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध